प्रिय बंधुओं नमस्कार। आप खुश रहें, स्वस्थ रहें, बढ़िया रहें। बंधुओं, इस जीवन में वर्तमान के समय में लगभग 90% लोगों का कब्ज़ और गैस नहीं जा रहा है। दिनचर्या शुद्ध रखने पर, खान पान शुद्ध रखने के बावजूद भी गैस और कब्ज़ नहीं जा रहा है। तो काफ़ी अध्ययन करने के बाद ये पता चला कि आंत में म्यूकस जमे हो जाते हैं और उस म्यूकस जब तक आंत से निकलेंगे नहीं